हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका स्नेहास किचन में। मैं हूँ स्नेहा और आज मैं बनाने वाली हूँ मिल्क पाउडर की बर्फ़ी। ये बहुत इजी और क्विक रेसिपी है। ये रेसिपी आप किसी भी त्यौहार में बना सकते हैं। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। तो चलिए रेसिपी की शुरुआत करते हैं।